لو جی ناظرین، خواتین، حضرات، جب سے پیدا ہوں یہی سن رہا ہوں کہ بھائی دانیال ظفر آ رہے ہیں، پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں، ٹاک شو کر رہے ہیں. تین بار میں کر چکا ہوں، یہ بندہ ڈیلیٹ کروا چکا ہے، لیکن فائنلی رمضان کے اس بابرکت مہینے میں دانیال ظفر صاحب ہمارے اس چھوٹے سے ٹاک شو میں، جو کہ ایک بیڈ روم ہے، آ گئے ہیں. سر تھینک یو سو مچ، ہم آ گئے. لیکن ایک اور بات، جب سے کوک اسٹوڈیو ہوا ہے اس کے بعد ہم سن رہے ہیں کہ دانیال ظفر صاحب کا البم آ رہا ہے، گانا آ رہا ہے، کب آ رہا ہے سر؟ دیکھیں، سب کچھ تیار ہے، لیکن آئی جسٹ نیڈ سم ٹائم. تھوڑی ایکسپیریمنٹیشن ذرا چل رہی تھی اور ادھر ادھر گانے بن رہے تھے، دیکھا جا رہا تھا کہ کیا، تھوڑی ساؤنڈ ایکسپلور کر رہا تھا اور پروڈکشن سیکھ رہا تھا اور بہت فیکٹرس تھے یار، تو اس لیے ٹائم لیا اپنا، سب کچھ کیا. اور اب جا کے، بیکاز جب کرنا تھا تو ذرا صحیح گیم ذرا طریقے سے. But اچھا، those of you living under a rock, Danyal Zafar ki main thodi si intro de deta hu. So Danyal Zafar is a musician, he's an actor, he's a music producer, and close doston ko pata hai ki wo bahut acha comedian hai. Close dost yani ki main sirf ye baatein mujhe pata hai, kyunki aap log jo hai na sare ise jante hain ki ye ek celebrity ka bhai hai. Kaisa lagta hai, matlab how do you deal with that? یار مجھے کبھی ایسے فیل نہیں ہوا، لائک آئی نیور فیلٹ کہ یار وہ بات کرتے ہیں نا لوگ کے شیڈوز، آئی نیور فیلٹ کہ یار ایک پریشر نہیں میرے اوپر آیا کبھی کہ شیڈو ہے یہ وہ، بیکاز میں نے کبھی سوچا ہی نہیں ایسے، بیکاز آئی نو آئی ایم ویری ڈفرنٹ دین ہم، ہی نوز ہی از ڈفرنٹ دین می. میرا تھاٹ پروسیس الگ ہے، ان کا تھاٹ پروسیس الگ ہے، میرا میوزک بہت الگ ہے، ہز میوزک از ویری ڈفرنٹ از ویل، مائی رائٹنگ، ہز رائٹنگ، دا وے وی ایکسپریس آور سیلز ایز آرٹسٹ از ویری ڈفرنٹ. رائٹ. تو انسیکیورٹی اس چیز کی تبھی ہوتی ہے اف آئی واز ایکچولی ٹرائنگ ٹو کاپی ہم اور ایمولیٹ ہم ان اینی وے، کہ مجھے وہ بالکل مجھے وہ ویسا بنا ہے، پھر آئی وڈ بی اینکشس اینڈ یو نو. لیکن آئی ڈونٹ، آئی ایم کانفیڈنٹ ان مائی اون. میں مجھے پتہ ہے بات، بٹ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ یہ صرف تمہارے ساتھ نہیں ہوتا، بہت سارے گھروں پہ کوئی ڈاکٹر ہوتا ہے تو دوسرا نالائق ہوتا ہے، فار ایگزامپل می، تو بڑا مشکل ہوتا ہے ہمارے لیے جو ہے نا شیڈو سے نکلنا. سو ہاؤ ڈو یو مینیج اٹ؟ بیکاز جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو میں چاہ رہا ہوں کہ وہ چیز سیکھیں. یہ یار کانشیس ایفرٹ آپ اس کے لیے نہیں کر سکتے کہ مجھے شیڈو سے باہر نکلنا ہے. رائٹ. بیکاز اگر آپ کانشیس ایفرٹ کر رہے ہو تو اٹس ایز پوری زندگی دین یو آر گونا بی کانشیس اباؤٹ اٹ. یو ہیو ٹو دل کی سنیں بندہ، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو دل کی آواز ہوتی ہے نا، دیٹس دا ٹروسٹ تھنگ دیٹ یو دیٹس کمنگ آؤٹ آف یور سسٹم. تو دل کی جب آواز سنتا ہے بندہ تو وہ اتنی آنیسٹ ایک آواز ہوتی ہے کہ اس میں ویسے ہی ہوتا ہے کہ وٹ ایور یو ٹرولی وانٹ ٹو فالو اینڈ یو ڈو اٹ، اس میں کبھی اس چیز کی انسیکیورٹی نہیں آئے گی. اگر تو ڈاکٹر، لیٹس سے کہ یہ جو تیرا ایگزامپل ہے، ٹھیک ہے، تو تو تیرے گھر والے ایوری ون اراؤنڈ یو سپر اسمارٹ، سپر اسمارٹ، ٹھیک ہے، لیکن تو ایک بلیک شیپ ہے، بہت نالائق، ٹھیک ہے، لیکن جو تیرا دل کر رہا ہے کرنے کا، یور پروفیشن، وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو، اس میں اف یو فائنڈ کنٹینٹمنٹ اینڈ ہیپینیس، دیر از نتھنگ دیٹ شوڈ اسٹاپ یو فرام ڈاؤٹنگ یور سیلف اور تھنکنگ کہ یار نہیں، لیکن فلانا اور وہ تو فلانا اور میں فال شارٹ نہ کر جاؤں. نہیں، اف یو آر ہیپی تو فٹ ہے. یہ تبھی انسیکیورٹی ہوتی ہے کہ مجھے شیڈو سے نکلنا ہے، اگر آپ دوسروں کی بات سن رہے ہو اور آپ دوسروں کی ایکسپیکٹیشنس پہ چل رہے ہو. وہ ہوتا ہے نا، اسکولوں میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تمہارا جو بھائی تھا وہ اتنے اچھے مارکس لیتا تھا اور وہ فلانا تھا اور تم یہ وہ. نہیں، آپ ڈفرنٹ ہو. جی میرا بھائی ڈفرنٹ تھا، میں آرٹسٹ ہوں، وہ تھا. دانیال کہتا ہے دل کی سنو، تو دل کہتا ہے میرا کہ آپ اپنی دل کی سنو، اور میرا دل کہتا ہے میں آرٹسٹ ہوں، تو یہی ہے میری آواز دل کی. دیکھا، میرا پتا ہے نا، میں یہی ہوتا ہے. یہ تو ہم بہت ایڈوانس باتیں کر رہے ہیں، جب لائک وین یو آلریڈی اسٹیبلش یور سیلف ایز اے میوزیشین. لیٹس ٹریک بیک، ایز اے کڈ، ویئر ڈڈ اٹ آل اسٹارٹ؟ یار 11ویں سالگرہ تھی، علی بھائی نے برتھ ڈے گفٹ میں گٹار دے دیا، جو میں نے کبھی بجایا نہیں، لیکن 12 سال کا تھا تو ایک دن پکڑ لیا. میں نے کہا ذرا تھوڑا ششکا ہونا چاہیے، تو میں نے پکڑا ہوا تھا، انہوں نے پیچھے سے آ کے مجھے جی کارڈ ایک
एकदम मेरे हाथों को यू पकड़ के एक जी कॉर्ड लगाई, फिर डी लगाई, फिर ए माइनर लगाई. उन्होंने कहा कि इस पे तुम दुनिया का तकरीबन हर गाना बना सकते हो, क्या गा सकते हो. उस दिन के बाद से बस भाई साहब लगे तो ऐसे वैसे. एंड बीइंग एन 11 ईयर ओल्ड राइट, या तो उस वक्त से जो म्यूजिक यू स्टार्टेड परस्यूइंग इट, सो अ लॉट ऑफ किड्स वांट टू डू दैट. एंड उस वक्त अब बेसिकली आपकी एजुकेशन में बहुत जोर दिया जाता है, सो हाउ डिड यू मैनेज बोथ ऑफ दीस थिंग्स? इट्स वेरी सिंपल. स्कूल से घर आते साथ ही, स्कूल से घर आते साथ ही 2 hours ऑफ प्लेइंग एंड प्रैक्टिसिंग गिटार, एंड द रेस्ट ऑफ द टाइम आई वुड जस्ट स्टडी. बस मतलब बैलेंस होना, जिस तरह लोग बहुत सिंपल है यार, तो नहीं मतलब तो मैंने कोई सोचा ही था ये तुझे मैं शो में ना भी बुलाता मैं बता सकता यार मतलब मैंने प्रायोरिटाइज करता था ना चीज़ों को, मेरा एक टाइम टेबल होता था चीज़ें फॉलो करने का. मुझे होता था कि अच्छा मुझे हाँ गिटार भी करना है यार. व्हेन यू आर 11 एंड व्हेन यू आर 12 उस वक्त तो एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा जोर होता है, होना चाहिए. ऑफकोर्स साइड बाय साइड जो पैशन होते हैं, जो हॉबी होती है, उसको एक्सप्लोर करे बंदा, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ यू बीइंग 11 एंड यू लूजिंग आउट ऑन योर स्टडीज कम्प्लीटली. तो वो ऑब्वियसली एक प्रायोरिटी थी, यू नो, तो वो उसको भी पूरा करता था, म्यूजिक भी साथ साथ करता था. लेकिन आई वॉज कंसिस्टेंट, ये था एवरी डे गिटार रोज बजाता था. तेरे लिए आसान है, वही स्ट्रेट एज वाले बच्चे हैं, हमसे पूछो. सर वो हम लगता नहीं है शक्ल से मेरी कि स्ट्रेट एज आए होंगे, लेकिन शक्ल से बहुत कुछ लगता है जो कि है नहीं. मैंने मेहनत की थी, मैंने बहुत पढ़ा था, सिर्फ आखिरी महीना वही यार हम जैसे होते हैं आखिरी महीने चीटिंग करते हैं ये. नहीं नहीं दो तरह के लोग होते हैं, जो 6 महीने साल पूरा पढ़ते हैं और ग्रेड नहीं आते फिर भी फिर होते हैं. अच्छा नहीं ये तू नहीं कर, मैं नालायक वाला हूं. अच्छा मेरा सॉरी सॉरी. नहीं नहीं मैं आई वुड मैं उनमें से हूँ जो पूरा साल कुछ नहीं पढ़ा, आखिरी महीना बॉयज को कॉल गई, हाँ जी पहुंचो, और बस टक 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 क्रैश कोर्स. BDC में पढ़ते थे जिसको पता नहीं है, बिकनाउस डिफेंस कैंपस में, बिकनाउस कनाल साइड कैंपस, ऑल बॉयज को एजुकेशन. Okay, again, being a student, because you're young, बहुत insecurities होती है बच्चों में, even if you're performing, और अपने गाना बाथरूम में लोग गा रहे होते हैं, लेकिन वो बाहर लोगों के सामने गाना वगैरह. So what were your insecurities and how did you overcome them? I actually did have an insecurity of my voice. मुझे मतलब when I started playing the guitar and I got into music, तो मुझे guitar पे ही मेरा focus ज़्यादा था, singing पे नहीं था. It actually took me time to be comfortable with my voice, क्योंकि मुझे लगता नहीं था कि I have a voice that's good enough to be able to sing. But then जब मैंने लेकिन there was only one thing that changed that. वो थी कि my ability to write originals, which I started doing at a very young age, which is what I would tell people who sing and love to sing, जिनका वो एक hag है, इनका passion है. इनका पैशन ये चीज सिंगिंग है उनको. आई वुड रियली से दैट स्टॉप डूइंग कवर्स आफ्टर अ ईयर और टू ऑफ सिंगिंग. कवर्स करना बंद कर दो, लिखो, राइट. दैट इज व्हाट हेल्प मी गेट आउट ऑफ माय इनसिक्योरिटी. क्यों? क्योंकि आप जब खुद कुछ लिखते हो ना, यू फील सो कॉन्फिडेंट इन इट दैट आई हैव रिटन दिस, यू ओन इट. एंड व्हेन यू ओन दैट, देन यू वांट टू ओन योर ओन वॉइस as well, because उसी के थ्रू तो आपने गाना है वो चीज़. तो इट्स बस ये तो है ये तो है. अच्छा मूविंग फॉरवर्ड, आजकल क्या प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं? व्हाट आर यू वर्किंग ऑन दीज डेज? यार 4 albums simultaneously and हाँ वो क्योंकि बीच में एले भी गया था ना. व्हाट आर यू ओवर कॉम्पनसेटिंग फॉर दैट यार? यार मतलब एवरी डे जब मेरे अंदर एक एबिलिटी आ गई है दैट आई कैन मेक अ न्यू सॉन्ग एवरी डे, बिकॉज ऑफ वो एक प्रोड्यूसर्स की बजावा बन जाते हो तो एक गेम हो जाती है आपकी एक लेवल पे, क्या बस रोज गए और ठक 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 बीट बनाई, रोज एक नया गाना साइड पे. तो करते करते इतने बन गए कि वो देयर वर 4 different you know वो निकल आए एस्पेक्ट्स. तो बस 4 वो हैं साइड बाय साइड. एक्टिंग अभी थोड़ी बैक सीट पे है, वो भी एक्सप्लोर कर रहा हूँ. आई एम प्रॉबली गोना स्टार्ट राइटिंग अ स्क्रिप्ट मे बी नेक्स्ट ईयर या इस साल. ऑडिशंस इधर ही होंगे बिल्कुल इसी फ्रेम में हो सकते हैं. दरमियान में तुम एले भी गए थे, आई एम गेसिंग तुम अपना साउंड ढूंढने गए थे, एक्सप्लोर करने थे. हाउ डू डिफरेंशिएट योर साउंड फ्रॉम योर ब्रदर एंड हाउ डिड यू फाइंड इट?
My sound was actually differentiated from my brother bilkul shuru se, kyunki meri listening, meri bachpan ki listening thi Pink Floyd, Led Zeppelin, Aerosmith, Nirvana. Unki bachpan ki listening was more Kishore based. Yeah. Teens mein aake he also got into, you know, western, but main shuru hi western se tha, maine eastern kabhi nahi suna. To mujhe to bilkul bhi, I have absolutely no, main sochta hi angrezi mein hu. तो और प्लस मेरे जो डायनामिक्स हैं दैट देयर वेरी शुरू में मैं बड़ा डार्क मेरा म्यूजिक था डार्क साउंड थी अब जो पॉप की तरफ भी मैं आया हूँ कमर्शियल साउंड की तरफ भी जो आया हूँ दैट्स आल्सो वेरी आई एम वेरी मच इनटू लाइक एलए से जब आया हूँ तो एलए में जाके मतलब ज़रा हिप हॉप के अंदर ज़रा थोड़ा और फिर यहाँ भी और फिर दोनों को मिक्स करना एक तरीके से रिफाइंड यू नो इट्स आई डोंट वांट टू से टू मच यानी कि लेकिन यू हर्ड इट फर्स्ट नहीं डिफरेंट बहुत है ही हैज हिज ओन वे ऑफ सिंगिंग राइटिंग प्रोड्यूसिंग आई हैव माय ओन वे आई प्रोड्यूस माय ओन स्टफ एवरी सिंगल थिंग आई मिक्स इट एज वेल तो मेरी जरा मेरी टेक और जब आएंगे गाने तो आपको नजर आएगा फर्क डिफरेंस कभी अली भाई से मार पड़ी है लेकिन जैन भाईज प्रेजेंस एवरीवन एंजॉयज ही इज मिस्ड द मोस्ट व्हेनेवर ही लीव्स क्योंकि वो जरा छुपे रुस्तम है और उनके साथ जरा मजा और ही आता है क्या बात क्या बात सर सर जरा स्पाइसी बातों पे आते हैं लव लव लाइफ लव लाइफ लव लव बट नहीं उस तरह नहीं सोचू आपकी एक्सपर्टीज के मेरे एक्सपर्टीज बिल्कुल नहीं है मेरे एक्सपर्टीज बिल्कुल नहीं है सबको पता है ठीक है हां जी मैं सिंपल पूछूंगा मैं ज्यादा डिटेल में जाऊंगा मुझे पता है तुम लोग क्या सोच रहे हो उधर ना जाओ लेकिन नीचे कमेंट्स में कर देना आजकल जिंदगी में प्यार है प्यार तो नहीं है इसकी जिंदगी में प्यार है मेरी एक बंदे ने मुझे एक दफा एक लाइन बोली थी कि आर्टिस्ट जब ऑफ बैलेंस होता है ना बैलेंस मतलब दिल जब टूटा हो तो तभी आर्टिस्ट्री निकलती है स्वर निकलता है दिल टूटा होता है तो बस आजकल दिल टूटा हुआ टूटा उसी पे बस वन टू थ्री किसने तोड़ा आगे बढ़ते हैं बहुत प्यार का तुम्हारे काम पे कितना इम्पैक्ट होता है जीरो आई मीन पॉजिटिवली बहुत अच्छा नेगेटिवली तो जीरो नहीं नहीं व्हेन यू आर इन लव और ब्रेकअप तुम्हारा म्यूजिक किस तरह से चेंज होता है ओए हाय यार इन ऑल ऑनेस्टी मैं क्योंकि आई एम सेंसिटिव द टी इज फैंटास्टिक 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 ये तो है हाँ नहीं यार जब मेरा हैंड्स डाउन क्योंकि मैं सेंसिटिव बहुत हूँ और मैं ज़रा डार्क चीज़ों में ज़्यादा आई यू नो एक्सप्रेस माई सेल्फ बेटर तो मेरा तो हार्ट ब्रेक्स के बाद द स्टफ आई मेड इन रिटन हैज़ बिन ऑन अनदर लेवल मतलब वो एक एक्सपीरियंस होते हैं जो हार्ट ब्रेक से चीज़ें निकलती हैं वर्सेस जो नॉर्मल होते हैं जो लवी डवी जोन में होता है वो क्यूटनेस और वो उस जोन में होता है लेकिन वो गेम तो उसमें उसमें तो सीधा लिखता भी भाई ऐसी चीजें कि तू है कितना सीधे फिर तू है कितना सीधे और वेग और वो गाने पर कोई नहीं सुनता ये सर वो जिम में सुन रहा होता है स्टूडियो में अच्छा मूव फॉरवर्ड एल्बम आ रहा है सुन लो जिन्होंने दिल तोड़ा था तैयार हो तैयार हो जाओ अनसब्सक्राइब ना कर दो हो जाओ गाने आ रहे हैं गाने तुम लोगों पे चीख मत यार सारा अच्छा एनीवेज ये तो हमें पता चल गया कि यू वर्किंग ऑन म्यूजिक राइट नाउ एल्बम आ रहे हैं चार एल्बम आ रहे हैं साथ में टीवी सीरीज भी कर रहे हो एक्टिंग भी कर रहे हो चार चार फ्यूचर प्लान फाइव इयर्स डाउन द रोड व्हाट यू वांट टू डू हाउ डू यू सी योरसेल्फ ऑल ओवर द वर्ल्ड इन एवरी एस्पेक्ट इन व्हाटएवर आई वांट टू डू सिंगिंग एक्टिंग I mean, music, acting, producing as well. Also creating. I mean, मैंने भी ये Tifa and Trouble, I co-wrote with Ali Bhai and Ehsan Bhai. So that really, उसने ना वो जगा दिया, जगा दिया एक writer अंदर का और director भी. नहीं वो है writer eventually, but वो जरा, I think much later. I probably am going to start writing a script for myself. At the end of this year, vlogging भी start कर रहे हैं आप. So, Anji, camera.
नहीं अच्छा ये ऐसे दोबारा करेंगे हम नॉर्मल ये जो हाथ हमने ऐसे पकड़ा ना एक सेकंड के लिए ठीक है ऑलराइट मूविंग फॉरवर्ड मोटो ऑफ लाइफ तुम्हारे जिंदगी का मंत्रा क्या है दैट यू लिव बाय मेरा मोटो है यार आई फॉलो माई हार्ट बस हैंड्स डाउन बिल्कुल यही कीजिए पब्लिकली भी यही पब्लिकली चलो जी क्वेश्चन दिस वॉज दानियाल्स पर्सनल लाइफ प्रोफेशनल लाइफ एले गए हैं जी हम ठोकर तक जाते हैं एले जाते हैं हम अंदरून शहर में फिर के व्लॉग बना लेते हैं एले चले जाते हैं मतलब चलो अल्लाह और दे आपको जरूरी बात है मैं भी शायद मतलब एक्सप्लोर करने गया था ना जिंदगी जरा और पहलू जिंदगी के क्वेश्चंस इस राउंड को हम देते हैं पर्सनल क्वेश्चंस विद दानियाल ज़फर अपने जरा पांच गेम नहीं नहीं गेम अगला अलग है गेम अलग है गेम अलग है पांच डीएम्स प्लीज सर आप अपने दिखाए मुझे नहीं यार ये बंदा ना इसने मुझे मरवाना है मेरा अगर करियर तबाह हुआ ना कभी तो ये हाँ मैं ही हूँ तेरी हरकतें बहुत खतरनाक सवाल पूछ लिया आपने मुझसे भाईजान इधर इस कैमरे में सच नंबर वन खाकान शाहनवाज नंबर टू इज निश्वा नंबर थ्री इज नतालिया नंबर फोर जैन जैन भाई नंबर फाइव इज माय भाभी आयशा मैं थोड़ा सा ही नजर आया नहीं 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 यार मतलब मैं तो बहुत गुड टॉप फाइव व्हाट्सएप कॉन्वर्सेशंस ओह यस रमजान है मुझे पता है तुम हैप्पी आवर ऑन करके व्हाट्सएप पे कॉल करते हो देखो ये तुम जो भी ये तुम जो देख रही हो ना तुम्हें पता है तुम कौन हो टेंशन ना लो तुम्हारा नाम नहीं लेंगे अच्छा नंबर वन यूखानो नंबर टू दोबारा खाकान नंबर थ्री निश्वा अगैन सारा खान एंड माय कज़न उस्मान रिसेंटली डिलीटेड पिक्चर्स चल जाने भी सर आपके लिए बहुत सारे जो है मसालेदार सवाल आए हैं इंस्टाग्राम पे भी और ट्विटर पे भी बट उसको हम इस तरह से नहीं पढ़ेंगे मैं तुमसे सवाल पूछूंगा उसका जवाब तुम गा के सुनाओगे और इस राउंड को हम कहेंगे गेम गेम तो सर ओहो सर तैयारियां तैयारियां तू लेफ्ट ही राइट सॉरी सॉरी मैं साइड बदली हुई है तुमने यार हाँ जी रेडी ऑलराइट हाउ मेनी गर्लफ्रेंड्स डू यू हैव ओह डायरेक्ट पूछा यार ये देखो हाउ मेनी गर्लफ्रेंड्स डू हैव काश एक भी होती खुशका क्वेश्चन नंबर टू ही सीम्स वेरी शोखा एट टाइम्स आस्क हिम व्हाई इज ही चूली यार शोखे तो हम नहीं है उनसे पूछो जो हमको जानते हैं काफी शोखे हैं वियर्डेस्ट फैन मेमोरी एक दफा मॉल में था और एक लड़की मिली उसने हक किया और वो रो पड़ी मैंने बोला बेटा इजी व्हाट्स योर एज आई डोंट नो मैन लोगों को पता ही नहीं होता कोई कुछ भी बोल दे इससे ओए इसका जवाब अच्छा एक और एक तीन एज पता है क्या है नहीं नहीं एज पता है क्या है एक गाना है सिर्फ उसकी रिफ है ठीक है बोल लेकिन उस गाने के अंदर जो नंबर आ रहा है ना वो एज है आपकी नेक्स्ट म्यूजिक वीडियो की हीरोइन कौन है फिलहाल तो पता नहीं
हर कोई रिजेक्ट करी जा पता नहीं यार, मिले तो मुझे भी बता देना. पेट पीफ क्या तुम्हारी और नेटफ्लिक्स सीरीज कौन सी? जो लोग अपने फोन पे होते हैं और बस मैं बस ठीक जो फोन पे भी जो फोन पे होते हैं उसके. नेटफ्लिक्स सीरीज कौन सी फेवरेट सीरीज? की ब्लाइंडर. I want to ask from Danyal that what's the most flirtatious pickup line he would use to pick up a girl which he likes? So flirtatious line. Haan ji ko ga ke suna. Haan ji ko ga ke aise. Yogi. Main ek ladka hu aur tum ladki to phir. Haan ji. दिल्ली कब आओगे? जैसे ही हालात ठीक होंगे फिर भी हम नहीं आएंगे क्योंकि पेट्रियट्स. यार गिल्टी प्लेजर प्लेजर कौन सा है सबसे बड़ा? प्लेजर सॉरी स्लिप पे स्लिप मुंह से निकल. प्लेजर है इसके बाद मैंने पकड़ ली इसने एक मेरी बात पकड़ ली. एनीवेज मूविंग ऑन. हां गिली प्लेजर वो मैं गा के सुनाया था. गाना ही एक जो मैं सुनता हूं वो मेरा गिल्टी प्लेजर है. कोई अननोइंग गाना. ला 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 सीक्रेट टैलेंट. सीक्रेट टैलेंट मैं अपने कान हिला सकता हूँ. नजर नहीं आएगा इस तरह. नहीं नहीं जूम करना पड़ेगा. और आखिरी क्वेश्चन है आपका फेवरेट यूट्यूबर कौन है? हर कोई सिवाय यूखानो. दोस्त ये सबसे हिट गाना होगा. ये सबसे फेवरेट गाना होगा. ऑलराइट एक आखिरी गेम खेलेंगे हम. फिल्मी सीन एक्ट आउट करेंगे हम. ठीक है ना एक सिचुएशन में दूंगा इम्प्रोवाइजर एक्टिंग देखना चाह रहा हूँ मैं. फिल्मी सीन है. हम जुड़वा भाई हैं लेकिन हम बचपन में एक मेले पे बिछड़ गए थे. ठीक है ना लेकिन अब हम एक दूसरे से मिल रहे हैं और सिचुएशन ये कि हम एक रेव पार्टी पे एक दूसरे को एक दूसरे को हम नजर आए हैं और एक्शन. मैं अपने आपको शीशे में देख रहा हूँ. इतना चिकना लड़का कौन है ये? बिल्कुल मेरा भी यही पत्तल है. नहीं तुम्हारा यहाँ पर नहीं है मुझे नजर. तुम्हें कहाँ पे है ये? क्या तुम नीचे है मेरा ऊपर है? इसका मतलब है मैं बड़ा हूँ. बड़े भैया तुम छोटे हो. एंड सी ऑस्कर गेम हमें कभी कोई आया नहीं करेगा. ऑलराइट ड्रामेटिक तरीके से नहीं फर्स्ट एक थोड़ा सा गिटार वापस उठाओ यार. गिटार वापस उठाओ. मैं तुझे पश्तो में कोई लिरिक्स दूंगा उस जरा यार. किस पठान फॉलोइंग यार कम ऑन यार सर. थोड़ा यार बंदा कुछ ट्विंकल ट्विंकल आसान ही दे देता है यार. कर क्या है क्या दोबारा बोल. ताजा गुलुना द्रेसलोर माला रोड़ा द्रेसरो माला माला रोड़ा. हाँ मैं बोल चुका हूँ मेरा करियर जो है ना सिर्फ इस बंदे ने. बेस्ट है चलो यार. थैंक यू सो मच दानियाल फॉर मेकिंग टाइम एंड कमिंग ऑन द शो. होल्ड गिटार. अब थोड़ा सा हम अपना सेशन लगाएंगे. रुबाब का थोड़ा सा महफिल होना चाहिए. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन द शो शेयरिंग योर विजडम विद अस. जो कि अपकमिंग टैलेंटेड बच्चे हैं जो प्रस्यू करना चाहते हैं और उनके घर पे कोई और सेलिब्रिटी या और बंदा है जो बहुत सॉर्ट ऑफ
you know, rather intelligent or, and you want to crawl out of their shadow, you heard him first. And don't be conscious. Don't be conscious. And dusra ye ki kis tarah se heart. Aur dusra kis tarah se balance kar sakte ho education ko bhi aur apne career ko bhi. Kaise balance kar sakte ho? Just sum it up. Yeah, bas, I mean, you should know what you want in life. Mera, like, I know I want to pursue music seriously, but I need to give it enough time. That's why I took the liberty of taking a gap year. So, and it's, there's nothing wrong with it. I feel like hum kai dafa bahut zyada pressure dal dete hain on ke degree khatam karo ye wo sara. I feel like degree at the end of the day does never fully defines you, especially agar aapne aapka jo career hai that's not related to whatever you're studying, because bahut log hote hain jo aise situation mein phase hote hain ki yaar what I'm studying is not what I want to do. Right. So it's okay, but prioritize everything. Agar aap gap year le rahe ho, make sure that you're giving that time to invest in yourself. Yeah. And, you know. Yeah, don't let it go to waste. Yeah, don't let it go to waste. And isi ke saath, that was episode 2 for you guys. And we're going to sign off with a bit of an improv jam. Mm-hmm. Take it away. Freestyle. Achha, lead. Chalo, wahi kar lete hain. Done. Finally. Yaar main ab space bar dabaunga.